नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजीव वार्ष्णेय और आप देख रहे हैं टेलीकॉम गुरु यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं हिकविजन के डीवीआर या एनवीआर के बारे में। जैसे ही हम हिकविजन का डीवीआर या एनवीआर को हम एक्टिव करते हैं, यानी हम किसी भी नए डीवीआर या एनवीआर को लगाते हैं, तो आप देखते होंगे कि एक बीप की साउंड, कंटिन्यूस बीप की साउंड, जो कि बहुत ही एक इरिटेटिंग वॉइस लगती है, वो साउंड आपके सामने आती है। जैसे कि देखिए कि आप सुन रहे हैं कि यहाँ पर एक नया डीवीआर हमने यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है, जिसको कि हम एक्टिव करना है और इसमें ये बीप की साउंड आ रही है। तो इस बीप की साउंड को आप कैसे ऑफ़ करेंगे? तो सबसे पहले तो हमें आईपी एड्रेस पता होना चाहिए अपने डीवीआर का। तो हमने यहाँ पर इसको लॉगिन कर लिया है हिक कनेक्ट को, और यहाँ पर हम प्लस के ऑप्शन में जाएंगे और आईपी एड्रेस को डिटेक्ट करेंगे ऑनलाइन डिवाइस में जाके। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वो आईपी एड्रेस आ रहा है 192.168.29.249 और दैट इज़ इनएक्टिव, यानी हमारा ये नया डीवीआर है जो इसमें कि इनएक्टिव शो कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, गूगल क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे और गूगल क्रोम ब्राउज़र के अंदर हम जो आईपी एड्रेस हमने यहाँ से डिटेक्ट किया है जो कि इनएक्टिव है, उसको पहले हम एक्टिव करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमने आईपी एड्रेस ऑब्ज़र्व किया था दैट इज़ 29.49 और इसको हम सर्च करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको इसका ऑप्शन आ जाएगा पासवर्ड बनाने का। तो कोई भी रैंडम जो भी आप पासवर्ड बनाना चाहें वो आप पासवर्ड यहाँ पर बना सकते हैं, विच शुड बी कम्बिनेशन ऑफ अल्फ़ा न्यूमेरिक एंड द स्पेशल कैरेक्टर्स। तो ये यहाँ पर हमने पासवर्ड रैंडमली कुछ भी बना दिया है और इसको हम ओके कर देते हैं। और सिक्योरिटी क्वेश्चंस आते हैं, उसको हम कैंसिल कर देते हैं। अगर आप चाहें तो सेट भी कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर आपका स्क्रीन कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इसमें कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन आएगा, तो कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शन में हम जाएंगे और यहाँ पर इस बीप साउंड को ऑफ़ करने के लिए हमें इसमें जो इवेंट में जाना पड़ेगा। यहाँ पर लेफ़्ट साइड में आप देखेंगे ध्यान से, तो यहाँ पर इवेंट का ऑप्शन है। आप इवेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली बेसिक इवेंट पे आपका सिस्टम रूट हो जाएगा। और फिर आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आता है राइट साइड में एक्सेप्शंस का। तो एक्सेप्शंस के ऑप्शन में आपको क्या करना है, इसमें ये ऑडिबल वार्निंग को आपको करना है। तो इसमें देखिए, अभी हमने हार्ड डिस्क नहीं लगाई हुई है, ना ही हमारा कोई कैमरा कनेक्टेड है, तो उस केस में ये साउंड आ रही है। तो हम इसमें सबसे पहले ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे एचडीडी एरर। तो एचडीडी एरर में यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ऑडिबल वार्निंग पे टिक होता है, इस टिक को आप हटा देंगे और उसको सेव कर देंगे, पहला काम। सेकंड, आप फिर दोबारा इसी में जाएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे सेकंड एचडीडी एरर के बाद जो ऑप्शन आता है इलीगल लॉगिन। तो इलीगल लॉगिन, या फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन आता है आईपी कॉन्फ्लिक्ट। तो आईपी कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी ऑडिबल वार्निंग पर टिक लगा हुआ है, तो हम यहाँ पर ऑडिबल वार्निंग को ऑफ़ कर देंगे और सेव कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट, मतलब आईपी कॉन्फ्लिक्ट करने के बाद फिर नेक्स्ट जो हमारे पास ऑप्शन आता है, यहाँ पर थर्ड ऑप्शन इज़ रिकॉर्ड और कैप्चर एक्सेप्शंस। तो एक्सेप्शंस को हम यहाँ पर ऑडिबल वार्निंग को यहाँ पर भी इसको हटा देंगे और इसको सेव कर देंगे। तो ये हमने 3 चीज़ें यहाँ पर सेव करनी है। उसके बाद हम देखेंगे कि आपकी जो साउंड है वो साउंड आनी बंद हो जाएगी और आपका जो है डीवीआर नॉर्मल स्टेज में आ जाएगा और वो साउंड जनरेट नहीं करेगा और आपकी वो साउंड को स्टॉप कर देगा। अगर आप चाहें तो अपने जो फंक्शन के अकॉर्डिंग इसको ऑन भी कर सकते हैं। सपोज़ आपका अगर कोई कैमरा डिस्कनेक्टेड होता है या आईपी कॉन्फ्लिक्ट होता है या फिर कोई भी और अदर रीज़न से कोई भी फॉल्ट आता है या एचडीडी में एरर होता है, तो उस केस में अगर आप इस ऑडिबल साउंड को ऑन करना चाहें तो आप ऑन कर सकते हैं। उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि एटलीस्ट आपको ये पता चलेगा कि भी कभी कोई आपके डीवीआर या किसी भी कैमरे के साथ कोई छेड़छाड़ की गई है या कोई फॉल्ट आया है। तो इस तरीके से आप जो है अपने इसको साउंड को हिकविजन डीवीआर के अंदर बंद कर सकते हैं फ्रॉम द मोबाइल। और ये ऑप्शन जो है मोबाइल से भी अवेलेबल है, और आप चाहें तो डायरेक्टली टीएफटी स्क्रीन लगा के भी, जो एलसीडी स्क्रीन लगा के भी कर सकते हैं, और चाहें तो आप इसको जो है वेब ब्राउज़र के थ्रू कंप्यूटर से भी ये इस प्रोसेस को कंप्लीट को एडाप्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड प्रेस द बेल आइकन। और अगर आप कोई और भी इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट में ज़रूर मेंशन करें। थैंक यू।